بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي کرامی قدر ناظرین پیارے بھائیو میدان حشر اور اس کی سختیوں کا بیان چل رہا تھا پچھلی مجلس میں بعض ان مسلمان گنہگاروں اور بعض خصوصی اعمال معصیت کا ارتکاب کرنے والوں کے سلسلے میں کچھ باتیں ہوئی تھیں چند وہ گناہ اور ان کے مرتکبین کا کیا حشر ہوتا ہوگا ان کا بیان ہوا تھا آج کی مجلس اس بیان میں ہے کہ جو لوگ کافر ہوں گے منافق ہوں گے آیا اس میدان کے اندر جس کی سختی کے بارے میں کچھ پوچھا نہیں جا سکتا ہے جس کی مشکلات کے بارے میں کچھ سوال نہیں کیا جا سکتا جن کے کٹھن حالات سے متعلق کچھ کہا نہیں جا سکتا تو اس حشر کے میدان میں کافر اور منافق لوگوں کا کیا حشر ہوگا ذرا اسے بھی دیکھ لینا چاہیے ہو سکتا ہے کہ ہم میں سے بعض لوگ نادانستہ طور پر لاعلمی کے طور پر اگر کچھ ایسے اعمال کا ارتکاب کر رہے ہیں جس کی وجہ سے خطرہ ہے کہ ان کے اوپر شرعاً کفر کا حکم نہ لگ جائے خطرہ ہے کہ وہ مومنین کی جماعت سے ہٹ کر کے کہیں منافقین کی جماعت میں ان کا شمار نہ ہو جائے شاید ہمارے ایسے بھائیوں کو عبرت ہو اور وہ بھائی جو بحمد اللہ مومن ہیں وہ اپنے آپ کو ہر ایسے کام سے ہر ایسے فعل سے بچانے کی کوشش کریں جو فعل انہیں شرک اور کفر اور نفاق کی دو تک گھاٹیوں میں ڈال دیتا ہے تو میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں یہ کہ اس میدان میں کافروں اور منافقوں کی کیا حالت ہوگی اس کا جو نقشہ قرآن اور حدیث کے اندر پیش کیا گیا ہے ان میں سے بعض کا ذکر بطور مثال کے آپ کے سامنے رکھا جاتا ہے مثال کے طور پر سب سے پہلی چیز تو یہ ہے اس میدان میں سب سے بری حالت اور سب سے بری گت جو ہوگی وہ کفار اور منافقین کی ہوگی اس کا اندازہ آپ اس سے لگائیں کہ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی اس سے متعلق ارشاد فرماتا ہے یومئذ یود الذین کفروا وعصوا الرسول لو تسوا بهم الارض ولا یکتمون اللہ حدیثا انا للہ معاذ اللہ یومئذ یود الذین کفروا جس دن کافر یہ چاہے گا وَعَصَوُ الرَّسُولِ اور وہ شخص جو رسول کی کھلے عام نافرمانی کرتا رہا ہے وہ چاہے گا کیا چاہے گا لَوْ تُسَوَّا بِهِمُ الْأَرْضِ اسے زمین کے برابر کر دیا جاتا اسے زمین میں دھسا دیا جاتا اور صورتحال یہ ہوگی کہ وَلَا يَكْتُمُونَ اللَّهَ حَدِيثًا اس دن اللہ تبارک و تعالی سے اپنی کوئی بات چھپا نہیں سکیں گے ایک اور آیت کے اندر اللہ تبارک و تعالی کافروں اور مشرکوں کی
बुरी कैफियत जो उस दिन होगी उसका जिक्र फरमाता है। वयौम तकूमु सआतु युबलिसुल मुजरिमून, जिस दिन कयामत कायम होगी जो मुजरिम होंगे यानी काफिर और रसूलों के नाफरमान होंगे, युबलिसुल मुजरिमून हैरान रह जाएंगे, मायूस हो जाएंगे, उनसे कोई जवाब नहीं बन पड़ेगा, सारे हालात उनकी बदआमाली और बदकिरदारी उनके सामने होगी। वलम यकुल लहुम मिन शुरकाइहिम शुफा, और दुनिया में जिनको अपना शरीक बनाते थे, दुनिया में जिनके घमंड पर बलबूते पर वो शिर्क किया करते थे, उनके उन शुरका में से उस दिन कोई सिफारिश करने वाला नहीं होगा, बल्कि वकानू बिशुरकाइहिम काफिरीन, वो लोग खुद भी जिनको शरीक ठहराते थे उनका इनकार कर देंगे कि आज हमारा तुम्हारा कोई ताल्लुक नहीं है। तो कहने का मतलब काफिरों और मुशरिकों और मुनाफिकों की बड़ी बुरी हालत होगी। उन हालात का इजहार चंद शक्लों में जाहिर होगा जिसका आप अंदाजा लगाएं। पहली शक्ल ये है कि वो पसीना में डूबे होंगे। उमूमन काफिरों का पसीना उनके नाक और उनके मुंह तक पहुंचा होगा, पसीना लगाम लगाए होगा, चारों तरफ से बह रहा होगा और इतना लंबा इतना बड़ा होगा कि 70 गज तक उनके पीछे या जमीन में गया रहे होगा। चुनांचे सही बुखारी और सही मुस्लिम में हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कयामत के दिन यअरिकुन्नास, लोग पसीना पसीना हो जाएंगे, हत्ता यज़हब अरकुहुम फिल अर्द 70 ज़िरा, यहां तक कि उनका पसीना जमीन में 70 गज जाएगा। 70 गज ये अर्ज में भी हो सकता है और 70 गज ये जमीन के अंदर भी हो सकता है, और मजीद ये कि ऊपर जो होगा वयुल जिम, उनको लगाम पहनाए होगा, हत्ता यब लोगा इला आदानहिम, यहां तक कि पसीना उनके कानों तक पहुंचा होगा। उमूमन उलमा का ख्याल है कि जिन लोगों का पसीना उनके मुंह और कानों तक पहुंचा होगा ये काफिर लोग हैं। दूसरी उनकी हालत ये होगी कि अव्वलन तो जिल्लत और रुसवाई उनके साथ लगी हुई होगी, हसरत और अफसोस उनका शेवा बना हुआ होगा, और फिर ना उम्मीदी उनका शेआर बन जाएगी। वो कैसे साथियों, यानी जिस हाल में होंगे उनको अपनी हालत पर जिल्लत और रुसवाई का सामना करना पड़ रहा होगा, और जो हालत माजी में छोड़ करके आए होंगे उसके ऊपर उन्हें हसरत और अफसोस हो रहा होगा कि काश के उन दिनों में मैं कुछ नेक काम कर लिया होता, ईमान ले आ लिया होता, और मुस्तकबल से मुतालिक उन्हें ना उम्मीदी होगी। जरा गौर करें, तीन ही जमाना होता है, माजी का, हाल का और मुस्तकबल का। जिस हाल में उस वक्त वहां पर होंगे उस वक्त उनको जिल्लत और रुसवाई होगी, एक दो नहीं बल्कि अरबहा अरब लोगों के सामने, जिन्नों के सामने भी, इंसों के सामने भी, हैवानात के सामने भी, चरिंद और परिंद के सामने भी। और सबसे बुरी बात ये कि उनके खालिक, उनके मालिक, उनके ऊपर इनाम करने वाले के सामने यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत के सामने उनको रुसवाई होगी। और माजी का उनके हाल ये होगा कि वो अपने माजी के ऊपर हसरत और अफसोस कर रहे होंगे। इसीलिए साथियों कयामत का एक नाम यौमुल हसरा है, वअंज़िरहुम यौमल हसरा इद कुदियल अम्रु वहुम फी गफला, जिस दिन आप उन्हें हसरत के दिन से डराइए। तो कयामत का दिन हसरत का दिन इसलिए कहा गया है कि खुसूसन काफिरों को और मुनाफिकों को उस दिन बड़ी हसरतों का सामना करना पड़ेगा, और मुस्तकबल से मुतालिक उन्हें मुकम्मल ना उम्मीदी होगी, निजात की कोई उम्मीद उनके पास ना होगी। अल्लाह तबारक व ताला इरशाद फरमाता है कुरान मजीद के अंदर, यौम यखरुजून मिनल अजदास सिराअ कअन्नहुम इला नुसुबिन युफिदून, जिस दिन अपनी कब्रों से, अपने अपने मरकद से सिराहा
दौड़ते हुए निकलेंगे। कअन्नहुम इला नुसुबी यूफिज़ून, जिस तरीके से दुनिया में अपने किसी बुत, अपने किसी बाबा, अपने किसी अस्तान के पास भाग करके जाया करते थे बड़ी उम्मीदें लेकर के, इसी तरीके से आज ये हश्र के मैदान की तरफ भाग करके जा रहे होंगे कि कहीं तो उन्हें निजात मिल जाए। खाशियतन अबसारुहुम, उनकी नजरें नीची होंगी, वतरहकुहुम ज़िल्ला, और ज़िल्लत उनके ऊपर छाई हुई होगी, उनको ढांपे हुई होगी, यानी हर तरफ से जिल्लत और रुसवाई का आलम होगा। ज़ालिकल यौमुल लज़ी कानू युअदून, और उन्हें बताया जाएगा यही वो दिन है जिसका तुमसे वादा किया गया था लेकिन तुम उसे भूले हुए थे। एक और आयत में अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, वमन आरज़ अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन ज़नका वनहशुरुहू यौमल क़ियामति अअमा, जो हमारे जिक्र से, हमारे कुरान से, हमारी तालीमात से मुंह मोड़ेगा, उसे कबूल नहीं करेगा, तो उसकी जिंदगी दुनिया में भी और कब्र में भी तंग होगी। फ़इन्न लहू मईशतन ज़नका वनहशुरुहू यौमल क़ियामति अअमा, और क़यामत के दिन हम उसे नाबीना करके उठाएंगे। वो कहेगा रब्बी लिमा हशरतनी अअमा, ऐ मेरे रब आपने मुझे नाबीना क्यों उठाया है। वक़द कुंत बसीरा, हालांकि दुनिया में तो मैं देख रहा था, मेरी दोनों आंखें 6.6 थी, आज मैं नाबीना क्यों उठाया गया हूं। अल्लाह तबारक व ताला इरशाद फरमाएगा, قال رب لما حشرتني أعمى قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها, उसकी वजह यह है कि तेरे पास मेरे अहकाम आए, मेरी आयतें आई, मेरा कुरान आया, लेकिन तुमने उससे एराद किया, जिस तरीके से तुमने दुनिया में उसे भुला दिया था, आज मैं तुमको भुला दूंगा। एक और जगह उनका हश्र बड़े दर्दनाक अंदाज में अल्लाह तबारक व तआला ने बयान किया है। सूरह अल इसरा के अंदर अल्लाह ताला बयान फरमाता है, वमन यहदिल्लाहु फहुवल मुहतद, अल्लाह ताला जिसको हिदायत दे, हिदायत के रास्ते पर वही होता है। इसीलिए साथियों नाज़रीन, अल्लाह ताला से हिदायत का सवाल हमेशा करना चाहिए। है इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, हर नमाज में बड़े गौर और तवज्जो के साथ पढ़ना चाहिए कि इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, तो अल्लाह ताला फरमाता है वमन यहदिल्लाहु फहुवल मुहतद, जिसे अल्लाह हिदायत देगा वही हिदायत के रास्ते पर होगा। वमन युदलिल फलन तजीद लहू वलहुम औलिया मिन दूनी, और जिन्हें अल्लाह ताला गुमराह कर दे तो अल्लाह को छोड़कर उनका कोई दोस्त, उन्हें कोई हिदायत देने वाला, उनकी रहनुमाई करने वाला किसी को आप नहीं पाएंगे। ये तो ये दुनिया का आलम है, लेकिन हश्र में क्या होगा। वनहशुरुहुम यौमल क़ियामति अला वुजूहिम, क़यामत के दिन हम उनको उनके पैरों पर नहीं उठाएंगे बल्कि उनके मुंह के बल, अला वुजूहिम, वो अपने मुंह के बल चलते हुए आएंगे। उम्मिया, मजीद ये कि वो नाबीना होंगे। बुकमा, वो गूंगे होंगे। वो सुम्मा, और बहरे होंगे। मावाहुम जहन्नम, उनका ठिकाना जहन्नम होगा। कुल्लमा खबत, जब भी थोड़ी सी हल्की हुई तो ज़िदनाहुम सईरा, उसे हम मजीद धोखा देंगे। ज़ालिका जज़ाउहुम बिअन्नहुम कफरू, ये बदला उनको क्यों मिल रहा है, इसलिए कि वो कफरू भी आयातिना, हमारी आयात को उन्होंने झुटलाया था और कहा करते थे अइदा कुन्ना इज़ामन व रुफ़ाता, क्या जब हम हड्डी बन जाएंगे, सड़गल जाएंगे, अइन्ना लमबउसून खलकन जदीदा, तो क्या हमें दोबारा नई जिंदगी दी जाएगी। तो कहने का मतलब यह है काफिरों को हसरत, अफसोस, जिल्लत और रुसवाई होगी। उस मैदान में काफिरों की जो बुरी हालत होगी उनमें से एक हालत इस तरह होगी कि हो सकता है कि इस दुनिया में उन्होंने सच बोला हो सकता है इस दुनिया में उन्होंने सदका और खैरात किया हो सकता है इस दुनिया में उन्होंने सिला रहमी की हो सकता है इस दुनिया में उन्होंने बहुत से रिफाह आम्मा के काम किए हों, और ये चीज़ अल्लाह ताला के नज़दीक बड़ी पसंदीदा है।
بڑی محبوب ہے، لیکن اس کا فائدہ کب ہوگا؟ جب بندے کے ساتھ ایمان ہوگا، لیکن چونکہ ان کے ساتھ ایمان نہیں ہوگا، لہذا اللہ تبارک و تعالی ان کے کفر اور شرک کے عوض میں ان کے ان تمام نیک اعمال کو، تمام رفاہ عامہ کے کام کو، یتیموں کی خدمت کو، بیواؤں کی سیوا کو، تمام کو اللہ تبارک و تعالی چھو اور ہبا منصورہ کر دے گا۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالی نے اس کی ایک بڑی عجیب مثال دی ہے۔ سورہ ابراہیم میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے، مثل الذین کفروا اعمالهم کرماد اشتدت به الریح فی یوم عاصف۔ طوفان کا دن ہو، طوفان آیا ہوا ہو، تیز ہوائیں چل رہی ہوں، طوفانی ہوائیں چل رہی ہیں، اور ریت کا اگر کوئی انبار وہاں پر لگا دیا جائے تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں ان ریت کی ذرات کی کیفیت کیا ہوگی۔ یہی مثال مثل الذین کفروا اعمالهم، ان کے اعمال کی مثال، جنہوں نے کفر کیا ہے ان کی یہی مثال ہے۔ لا یقدرون مما کسبوا علی شیء، جو کچھ اس دنیا میں کیا ہے ان میں سے کسی چیز پر قیامت دن انہیں قدرت نہیں ہوگی۔ ذالک ہوا الضلال البعید، بلکہ ایک جگہ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے، وقدمنا الی ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا، اور ہم ان لوگوں کے پاس، ان لوگوں کی طرف بڑھیں گے جنہوں نے کفر کیا ہے، اور ان کے تمام اعمال کو ہباء منثورا، اڑتے ہوئے ذرات بنا دیں گے۔ یہیں سے عبرت لینا چاہیے ہمارے ان بھائیوں کو، بعض لوگ کلمہ تو پڑھتے ہیں لیکن نماز نہیں پڑھتے، بعض لوگ کلمہ تو پڑھتے ہیں لیکن اس کلمہ طیبہ کے حقوق کو ادا نہیں کرتے۔ ان سے بہت سے کام ایسے ہوتے ہیں جن کے بارے میں کفر کا شبہ ہوتا ہے، جیسے نمازوں کو مستقل چھوڑ دینا یا نمازوں کا اہتمام نہ کرنا۔ ایسے لوگ اگرچہ اپنے والدین کے ساتھ کے بڑے خیر خواہ ہوتے ہیں، رفاہ عامہ کا بہت کام کرتے ہیں، لوگوں کی بڑی خدمت کرتے ہیں، لیکن انہیں سوچنا چاہیے کہ اگر نماز کا چھوڑنا، جیسا کہ بہت سے علماء، صحابہ کرام سے لے کر کے آج تک بہت سے علماء کا فتویٰ ہے کہ نماز کا چھوڑنا کفر ہے، اگر یہ کام شریعت کی نظر میں کفر ہوا تو ان کی یہ نیکیاں ان کے کسی کام نہیں آئے گی۔ صحیح مسلم شریف میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ہم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، عبداللہ ابن جدعان بڑا ہی نیک آدمی تھا، زمانے جاہلیت میں صلہ رحمی کرتا تھا، مسکینوں کو کھانا کھلاتا تھا، تو کیا یہ چیزیں اس کے کسی کام آنے والی ہیں؟ یہ چیزیں اس کے کسی کام آنے والی ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا یا عائشہ۔ ساتھیو، اگر تاریخ پڑھیں، عبداللہ ابن جدعان دنیا کے سخی لوگوں میں اور دنیا کے کرما میں اس کا شمار ہے۔ اس نے حاجیوں کو، عام لوگوں کو نہیں، حاجیوں کو کھانا کھلانے کے لیے اتنی بڑی ڈیک تیار کی تھی کہ جس میں کھانا ڈالنے کے لیے سیڑھی لگائی جاتی تھی، یا سواری پر بیٹھ کر کے اس کے اندر کھانا ڈالا جاتا تھا، اور اللہ تعالیٰ کے مہمان یہ کھانا کھاتے تھے۔ لیکن ان سے متعلق، عبداللہ ابن جدعان سے متعلق، جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا یا عائشہ، اے عائشہ نہیں۔ کیوں؟ انہو لم یقل یوما رب اغفر لی خطیئتی یوم الدین، اس نے ایک دن بھی یہ نہیں کہا کہ اے میرے رب، قیامت کے دن میرے گناہوں کو معاف کر دیجئے گا۔ علماء کہتے ہیں کہ قیامت پر اس کا ایمان نہیں تھا، یعنی وہ کافر تھا، لہذا اگرچہ حاجیوں کو کھانا کھلاتا تھا، حج کرتا تھا، خانہ کعبہ کا طواف کرتا تھا، لیکن چونکہ کافر تھا اس لیے اس شخص کا کوئی نیک عمل اللہ کے نزدیک مقبول نہیں ہوگا۔ اسی طریقے سے حشر کے میدان میں، اس پریشانی کے ماحول میں، کافروں اور منافقوں کی جو بری حالت ہوگی،
उसका इजहार एक तरीके से ये होगा कि उनमें का हर मुजरिम अपने जुर्म के लिए कोई न कोई उज्र तलाश करेगा और वो उज्र किसी और के ऊपर थोपेगा। मिसाल के तौर पर अगर गैरुल्लाह की इबादत करता था तो वो सारा का सारा इल्जाम जिसकी इबादत करता था उसके ऊपर थोपेगा और उससे झगड़ा करेगा। अगर अपने किसी अमीर की, अपने किसी सर की, अपने किसी की बड़े की, उसकी वजह से वो कुफ्र का काम करता था, उसकी वजह से उसने कुफ्र किया है तो उसके ऊपर इल्जाम लगाना शुरू करेगा। और अगर शैतान इंसान का मामला होगा तो शैतान और इंसान भी वहां एक दूसरे से, यानी काफिर इंसान शैतान के साथ झगड़ा करेगा। हत्ता कि साथियों वहां सूरत हाल ये पहुंचेगी कि काफिर मुनाफिक और सख्त से सख्त मुजरिम जो इंसान होगा वो अपने जिस्म के आजा से लड़ाई करना शुरू करेगा। हत्ता कि सूरत हाल यहां तक पहुंचेगी कि इंसान का जिस्म और इंसान की रूह आपस में लड़ने शुरू कर देंगे कि ये सारा काम, ये गलती जो हमसे हुई है वो तेरी वजह से हुई है। इस मुख्तसर सी मजलिस में उन तमाम चीजों का नक्शा आपके सामने नहीं पेश किया जा सकता कि किस तरीके से आबिद अपने माबूद से, ताबे अपने मतबू से, शैतान इंसान से लड़ाई करेंगे। सिर्फ चंद बातें इस सिलसिले में जो हमारे सामने ये आती है कि किस तरीके से इंसान के आदा इंसान से लड़ेंगे और उसके खिलाफ गवाही बन जाएंगे। उनकी एक मिसाल मैं आपके सामने रखता हूं। चुनांचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुझे हंसी आ गई। किस बात से हंसी आ गई? कहा इसलिए कि अल्लाह तबारक व ताला अपने बंदे से मुखातब होगा और मुखातब होगा जब उसका हिसाब लेने लगेगा तो वो बंदा कहेगा ऐ अल्लाह तबारक व ताला आज मैं किसी और की गवाही को कबूल नहीं करता। पता नहीं ये नामे आमाल जो लिखा हुआ है फरिश्तों ने इसे सच लिखा है, ये गलत लिखा है। जैसा कि हमारे उर्दू का एक बदबख्त शायर कहता है, पकड़े जाते हैं फरिश्तों के लिखे पर ना हक, पकड़े जाते हैं फरिश्तों के लिखे पर ना हक, आदमी कोई हमारा दमे तहरीर भी था। जबकि फरिश्ते ना हक नहीं लिखते, वो किरामन कातबीन हैं। तो वो कहेगा आज मैं किसी और की गवाही कबूल नहीं करता, आज मैं सिर्फ अपनी गवाही कबूल करूंगा। अल्लाह तबारक व ताला फरमाता है कफा बिनफ्सिकल यौम अलैक हसीबा, ठीक है आज तू खुद अपनी गवाही दे। चुनांचे अल्लाह तबारक व ताला उसके मुंह के ऊपर ताला लगा देगा, उसकी जुबान नहीं बोल सकेगी। फिर अल्लाह ताला उसके हाथों को, उसके पैरों को, उसके जिस्म को इजाजत देगा कि तुम गवाही दो। तो होगा ये कि हाथ गवाही देगा कि हाँ हमसे ये काम फला जगे, जुबान हमसे फला काम ये जगे। फिर उसके बाद उसके मुंह को ताला खोलेगा तो वो कहेगा तब्बल्लक, बुराई हो तुम्हारे लिए, मैं तुम्हें ही जहन्नम की आग से बचाने के लिए तो लड़ रहा था। अला कुल्ले हाल साथियों मैं आपसे ये कह रहा था, ये बातें शायद आगे आए, मैं ये कह रहा था हश्र के मैदान में काफिर और मुनाफिक का मामला ये होगा, यहां तक कि जिस्म के आजा एक दूसरे के खिलाफ हो जाएंगे, हत्ता कि इंसान के रूह का जिस्म और इंसान की रूह एक दूसरे से वहां पर लड़ेंगे। चुनांचे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इंसान का जिस्म और इंसान का रूह हश्र के मैदान में एक दूसरे से लड़ रहे होंगे। एक फरिश्ता आएगा और कहेगा कि आखिर तुम दोनों आपस में क्यों मुख्तलिफ हो? जिस्म कहेगा इसी रूह की वजह से हमने गुनाह का काम किया है और कुफ्र किया है, अगर हमने गलती की है तो इसी रूह की वजह से है, वरना मैं तो बेहरकत का एक जिस्म था। रूह कहेगी इसी जिस्म के लिए तो हमने सारा कुछ किया है। चुनांचे वो फरिश्ता कहेगा, देखो एक मिसाल बयान करता हूं, एक बाग है, एक बाग के अंदर अच्छे फल लगे हुए हैं, दो आदमी हैं, एक अंधा है
और एक अपाहिज है। अपाहिज चूंकि फल को तोड़ नहीं सकता और नाबीना फल को देख नहीं सकता, दोनों आपस में मामला ये तय करते हैं कि नाबीना बैठ जाता है, जो अपाहिज है उसके कंधे पे सवार होकर के फल तोड़ लेता है। फरिश्ते और दोनों खाते हैं। अब फरिश्ता कहता है बताओ उनमें मुजरिम कौन है, तो वो इंसान खुद जो जिस्म और रूह आपस में लड़ रहे होंगे वो दोनों खुद कहेंगे दोनों मुजरिम हैं। फरिश्ता कहेगा यही मिसाल तुम्हारी है, तुम दोनों मुजरिम हो, इसलिए कि रूह के अंदर ये ताकत नहीं थी कि बुराई करे, रूह में ये ताकत नहीं थी कि चोरी करे, और हाथ में अपने तौर पर यह ताकत नहीं थी कि रूह के बगैर हरकत करे, लिहाजा तुम दोनों मुजरिम हो और अल्लाह ताला के अदाब के दोनों मुस्तहिक हो। तो कहने का मतलब उस हश्र के मैदान में ये लोगों की कैफियत होगी। मोमिनीन की कैफियत का भी जिक्र हुआ जिनमें अल्लाह ताला हमारे में और आपको शुमार करे। गुनाहगार मुसलमानों की कैफियत का भी जिक्र हुआ, अल्लाह तबारक तआला हमें और आपको हर गुनाह से तौबा की तौफीक अता फरमाए। और काफिरों और मुनाफिकों के हालात का भी जिक्र हुआ, अल्लाह तआला हमें कुफ्र और फिस्क और निफाक से महफूज रखे। बाकी हश्र के अंदर दूसरा क्या मरहला पेश आएगा वो अगली मजलिस का हिस्सा है। आज की मजलिस यहीं पर ख़त्म होती है, तब तक के लिए हम आपको अल्लाह के हवाले करते हैं। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।